अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कैसे है आप हैं आप उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे जी तो नाजरन आज हम बना रहे हैं बच्चों की मर्दों की फेवरेट सवैयाँ हाथ की बनी हुई जो कि सबको बहुत पसंद है इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो मैं आपको बता देती हूँ सवैयाओं को मैंने अच्छी तरीके से ऑयल में फ़्राई कर लिया है ये देखे लाइट ब्राउन हो चुकी है चीनी चाहिए कलर चाहिए अगर तो आपके पास नाज़रीन कलरफुल है तो आपको कलर की किसी ज़रूरत नहीं है तो इसके अलावा हमें रबाची चाहिए किशमिश चाहिए गिरी चाहिए और बादाम चाहिए जी तो नाजरीन अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं जी जितु नाज़ सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ऑयल ऑयल आप अपने आप टेस्ट के मुताबिक ज़्यादा कम यूज़ कर सकते हैं इसके साथ ही हम डाल देंगे सब्ज़ इलायची इससे बहुत मज़े की खुशबू आएगी ठीक है अगर आपको पसंद है पसंद नापसंद होने मेरी तो कोई बात नहीं सब्ज़ इलायची बहुत अच्छी होती है इसमें डालेंगे पानी जी तो नाजरीन पानी मैंने मेजरमेंट करके डाल दिया जितनी मैंने स्विंग ली उसी हिसाब से मैंने पानी डाले अब इसमें डालूंगी चीनी चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालेंगे कम ही डालूंगी चेक कर लेंगे अगर हमें कम लगी तो ज्यादा डाल लेंगे फिर से उसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे अब हम इसका वेट करते हैं जी तो ना पानी हमारा बॉयल हो गया आप इसमें डालेंगे ये देखें सूँ मैंने डालनी है जी तो ना सुइयाँ मैंने डाल दी है। थोड़े से मैंने बादाम और गिरी नालियाँ डाल दी है ताकि अच्छे तरीके से ये भी पक जाए जी तो नाजरीन अब सवैया को हम 10 से 15 मिनट हल्की आंच आंच पे पे पकाएंगे हल्की पे इसलिए कि ये अच्छे तरीके से पक जाए कच्ची ना रहे ठीक है तो जब भी ये बनाए स्वैया तो हल्की आंच पे बनाएं जी तो नाजरीन सवैया हमारी सॉफ्ट हो गई हैं अब इसमें कलर ऐड करेंगे पहले भी मैंने आपको बताया अगर आपकी कलरफुल हैं तो आपको कोई जरूरत नहीं है अगर आप विदाउट कलर वाली बना रही हैं तो फिर कलर की जरूरत है ठीक है ये देखें हम कहीं कहीं डाल लेंगे इससे बहुत प्यारी लुक आएगी इसी तरीके से हम ग्रीन कलर भी ऐड कर लेंगे जिस तरह हम जर्दा बनाते हैं ये वही स्टाइल है ठीक है आप और तरीके से भी बना सकते हैं जिस तरह जर्दा बनाते हैं हम लोग घरों में देखिए हम अब इसको ढक देंगे जिस तरह हम चावलों को दम लगाते हैं ऐसे हम इसको दम के लिए रख देते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह से ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है वो कलरफुल कलरफुल्सवइया ना हो तो आप ये जरूर ट्राई कीजिएगा ये देखिए माशाल्लाह बिल्कुल हमारी अब हम इसको डिश में निकालते हैं जी तो नाज़रीन माशाल्लाह से देखिए हम वाइट्स वो कलरफुल स्वे में कैसे मैंने चेंज किया है ये टिप आपके लिए बहुत ही मुफीद है तो इसी के साथ नाजरीन मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा में याद रखिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा तो इसी के साथ नाजरीन मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ ओके हाफिज़